अस्सलाम वालेकुम जी। बस्ती मंगले वाला चौकी गबोल में मौजूद है। कल भी हम आए थे, कल एक नल का हमने तो आगे दिया था, एक नल का ये 4-5 घर हैं मुकम्मल तौर पर तबाह है। पीछे तारिक भाई इधर से आगे दिखाएं, ये देखें, ये सारा नल का इनका लग चुका है, पानी इनका चालू हो चुका है। अब ये घर की कंडीशन देखें, ये लोग यहाँ गुजार रहे हैं। एक खैमा ये लगा। अच्छी बात यह है कि, अच्छी बात तो नहीं कह सकते, थोड़ी सी अच्छी बात यह है कि यहाँ खैमे लगे हुए हैं, लोग इसमें कुछ ना कुछ तो गुजारा करें। सर्दी में जो रात की सर्दी पड़ती है, ये मलबा पड़ा है, जानवर भी खड़े हैं, कमरे गिर चुके हैं, जानवरों की जगह भी गिर चुकी है, खैमों में सामान रखा हुआ है। ये लोग इन खैमों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, इस वक्त तक सर्दियाँ अपनी गुजार रहे हैं। अल्लाह ताला इन पर रहम करे, अल्लाह ताला इनकी मुश्किलात आसान करें। तबाही है भाई, हर जगह ही तबाही है।